ਵੀਰ ਜੀ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋ? ਲੋ ਜੀ ਵੀਰ ਜੀ 12 ਬੱਚੇ ਬਹੁਤ ਤਗੜੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸ਼ੌਕ ਕਰ ਲੋ ਤੇ ਰਾਬਤੇ ਟੈਮੋ ਟੈਮ ਕਰੋ। ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਵੀਡੀਓ ਚ ਵਹਾਣੀ ਹੈ ਦੇਣੀ ਉਹ ਇਹ ਧੋਖਾ ਫਰਾਡ ਕੋਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਸ਼ੌਕ ਕਰ ਲੋ, ਹਫਤੇ ਦਾ ਦਿਨ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਨੰਬਰ 0320 62 41 254, ਠੀਕ ਹੈ। ਗਰੰਟੀ ਸ਼ੁਦਾ ਬੱਚੇ ਹੋਣਗੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਪ੍ਰਵਾਦੀ ਤਗੜੇ ਬੱਚੇ होंगे, ठीक है माशाल्लाह। शौक कर लो तो राबते टैमो टैम करो। जेड़ा भरा तो टैमो टैम राबता करेगा उन्होंने 12 बच्चे लभ जाएंगे, ठीक है। 1300 रुपये पर फाइनल होंगे। जिन्हों चाहिए होंगे वही बंदा राबता करे। चस्का पाल्टी परहेज करे। लोकेशन डस्का के घर को पूरा पंजाब है माशाल्लाह बच्चे ने, ठीक है। शौक कर लो तो राबता टैमो टैम कर लो माशाल्लाह। शौक करो। 12 बच्चों का सैटअप दे 12 बच्चों जी शै वीडियो च वहानी है देनी हो ये धोखा फराड कोई नहीं। माशाल्लाह शौक करो, तगड़े बच्चे माशाल्लाह। बड़ा बच्चा एक ही है सिर्फ है बड़े भरा च, बाकी सारे छोटे 2-3 पर का बच्चा माशाल्लाह। वेखो सैल चेक करो तो बच्चे वेखो। शौक कर लो तो फिर राबता करो। लोकेशन डस्का ते कारगो पूरा पंजाब।